साइफर के जरिए अमरीकी साजिश का बयानिया बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट ने मुदाखलत करके मुल्क को आईनी बहरान से बचाया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में इमरान खान पर इल्ज़ामात की बारिश कर दी। कहा, इमरान खान के खुद को कत्ल कराने के इल्ज़ामात झूठे हैं। वो रोज़ नया आईनी बहरान पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने गैर आईनी तौर पर असम्बली तोड़ दी। तहरीक इंसाफ का मनफी रवैया सबके सामने है। Imran Khan's political journey started with the cipher, and today Shiri Mazari has written a letter to the United States for help because they are a violation of human rights in Pakistan, a conspiracy against Pakistan or conspiracy against Imran Khan's government. The same people are now asking for help and rescue the perpetrators of Bairuni Sazish. Imran Khan is a desperate man. He has demonstrated the violence of the sort which we have witnessed in last few weeks. This has never happened in Pakistan. Violence has taken place during the military regimes, during General Zia regime, and before that during Ayub Khan's regime. But political governments have never resorted to violence against their opponents. Yes, there are victimization and cases and imprisonment, but this sort of violence from an opposition party, organized violence. तो नजर आ रहा है सामने लिखा हुआ है जुल्म मिटने के लिए दो चीजों से मिटेगा भाई। एक, अदल की कुर्सी पे जो लोग बैठते हैं ना, वो अदल के हिसाब से फैसले करने लगे। दूसरा, कौम निकल खड़ी उस जुल्म के खिलाफ, तो जुल्म खत्म हो जाएगा। या इन दोनों में से कोई एक चीज हो जाए या दोनों हो जाए। अगर 420 का मुकदमा था, उस वक्त अदलिया में जो लोग बैठे हुए केस देख रहे थे, वो पूछते ना, यार चीट हुआ कौन है? जब उनको दिखता कोई चीट नहीं हुआ, केस खत्म कर देते। तो जालिम जुल्म कर ही नहीं पाता। 9 जजेस ने नोट बिफोर किया मेरे केस को, यार 1.5 साल चला। शख्सी जमानत का केस, सेम केस इस्लामाबाद में कर दिया। एक ही इल्जाम पे 2 केस हो नहीं सकते भाई। मतलब 60 दिन का वक्त होता है। 102 दिन के बाद मैं जीत गया, केस बरी हो गया। 102 दिन के बाद अपील फाइल की, एक्सेप्ट कर ली। नहीं करते ना एक्सेप्ट, खत्म हो जाता ना जुल्म यार। भरी अदालत में मुझे बरी कर दिया, फिर पता नहीं क्या हुआ, 2.5 घंटे बाद का नोट बिफोर। मैं नहीं सुनता ये केस, खड़े रहते अपने फैसले पे, मिट जाता जुल्म। अल्लाह ताला ने बिठाया इन कुर्सियों पे इनको यार, ये अल्लाह ताला की तरफ से फैसले करने हैं। तो या तो ये फैसले आएंगे, जुल्म मिट जाएगा, या कौम खड़ी हो जाएगी जुल्म के खिलाफ। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।